जी नमस्कार सभी को। तो आज 7 अगस्त है और आज थोड़ी सी प्लांटेशन की जा रही है हमारे होटल हयात की तरफ से। तो ये है हयात एजेंसी का बोर्ड देखिए, और ये हमारे हयात के स्टाफ जो हैं वो प्लांटेशन का काम कर रहे हैं, पौधे लगा रहे हैं। तो दिखाते हैं आपको। देखिए जी, नाइस वर्क, बहुत ही बढ़िया। तो आप सभी भी आज के दिन अपने अपने घर के आसपास कोई एक पौधा ज़रूर लगाएं। थैंक यू।